हेलो फ्रेंड्स, तो फिर से स्वागत है आपका हमारे टेक्निकल के यूट्यूब चैनल में। तो आज हम कंपैरिजन करने वाले दो ब्लूटूथ स्पीकर के अंदर। एक ब्लूटूथ स्पीकर बोट स्टोन 1200F है और दूसरा जेब्रोनिक्स जेब अस्त्रा 35 है। ये 16 वोट का है और ये 14 वोट का है। और वेट के मामले में ये ज्यादा वेट में है और ये कम वेट में है। तो हम इनका आज कंपैरिजन करेंगे कि कौन सा साउंड के लिए बेस्ट है। तो चलिए पहले ऑन कर लेते हैं बोट स्टोन 1200F को। Power on. You've plugged into Nirvana. Bluetooth mode. इसमें 8GB का भी सपोर्ट है। तो 8GB को एक बार हम कर देते हैं बंद। उसके बाद करते हैं जेब्रोनिक्स जेब अस्त्रा। Zebronics, always ahead. Bluetooth mode. Zeb Astra 35 is now connected. जैसे आप देख सकते हैं कनेक्ट हो चुके हैं दोनों। तो चलिए कोई भी एंशिएंट सॉन्ग प्ले कर लेते हैं जिससे कि कॉपीराइट नहीं दे। तो हम सॉन्ग प्ले करते हैं और 50% वॉल्यूम पे हम दोनों को एक बार टेस्ट करते हैं। पहले हमने 50% वॉल्यूम पे दोनों को चलाया, अब हम 100% वॉल्यूम पर दोनों को चलाने वाले हैं। तो हमने दोनों का कंपैरिजन किया है। वॉइस इसका भी अच्छा है, इसका भी अच्छा है, लेकिन ये थोड़ा डिस्टॉर्शन करता है 100% वॉल्यूम पे। ये डिस्टॉर्शन नहीं करता और बेस के मामले में ये सबसे बेस्ट स्पीकर है और ये इसमें थोड़ा बेस है। तो इन दोनों में से आपको कौन सा स्पीकर पसंद आया आप कमेंट करें और ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।